ओम नमः शिवाय भक्तों कई बार क्या होता है, जैसे हम रात को सो रहे होते हैं तो हमें ऐसी आवाज़ें सुनाई देती हैं जैसे छत पर से कोई जा रहा है, या फिर किसी के नाचने की आवाज़, घुंघरू की आवाज़, धम धम की आवाज़, या फिर ऐसा भी होता है कि दरवाज़ा भी खटखटाया जाता है और कई बार तो नाम लेकर भी बुलाया जाता है। ऐसा लगता है कि कोई बाहर खड़ा है और हमें बुला रहा है। हम क्या करते हैं, हम जाके सीधा गेट खोल देते हैं, जो कि सबसे बड़ी गलत चीज़ है। ऐसा आपको भूल कर भी नहीं करना है। अगर आपका घर किसी रेलवे ट्रैक के पास है, या फिर आपका घर किसी शमशान घाट के पास है, किसी पुराने हॉस्पिटल के पास है, या कहीं ऐसी जगह है जहाँ पर लोगों की मौत हो जाती हो, जैसे कोई चौक चौराहा हो, जहाँ पर ज़्यादा एक्सीडेंट होते हों, अगर ऐसी जगह पर आपने घर बनाया हुआ है तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। क्योंकि ऐसी जगह पर जहाँ पर ये चीज़ें होती हैं वहाँ पर भूत प्रेत काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, और वो भूत प्रेत जगह ढूंढते हैं, वहाँ से वे ऐसी जगह ढूंढते हैं जहाँ पर उनको खाना पीना भी मिल सके, रहना भी मिल सके और सुख सुविधाएं भी मिल सके। तो आपको ध्यान देने वाली चीज़ यह है कि आपका घर इन चीज़ों के पास बिल्कुल भी ना हो। अगर आपका घर किसी रेलवे ट्रैक के पास है तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि रेलवे ट्रैक पर कई ऐसी मौतें होती रहती हैं जिन्हें अकाल मृत्यु कहते हैं। कई ऐसे होते हैं घर के सताए हुए या किसी भी चीज़ के सताए हुए जाकर रेलवे ट्रैक पर अपनी जान दे देते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो वो जो मृत्यु होती है वो अकाल मृत्यु होती है, उनकी मुक्ति नहीं होती। और जब मुक्ति नहीं होगी तो उसकी आत्मा इधर उधर भटकती रहती है, तो वो आत्मा पास के जो घर होते हैं उनमें जाकर शरण लेती है। अगर आप उनके कहे अनुसार, जैसे वो दरवाज़ा खटखटाएंगी या कुछ भी ऐसी एक्टिविटी करेंगी जो मैंने आपके वीडियो के पहले बताया है, और अगर आपने उस अनुसार दरवाज़ा खोल दिया या उसके कहने पर आप बाहर आ गए, तो वो अचानक से आपके साथ आपके घर में चली जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। जैसे कोई आत्मा चलकर आई और उसने दरवाज़ा खटखटाया, दरवाज़ा खटखटाते ही आप उठे और आपने उठकर दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खोलने के बाद आपको पता भी नहीं लगेगा, बाहर कोई भी नहीं होगा, और वो आत्मा आपके घर के अंदर चली जाएगी, आपके घर के अंदर शरण ले लेगी। या फिर जब कोई तांत्रिक क्रिया करता है, कोई मूठ बेचता है या कोई भी ऐसी शक्ति बेचता है, तो वो शक्ति क्या करती है, वो हमारे घर के बाहर आती है और गेट पर खड़े होकर 3 बार आवाज़ लगाती है। अगर 3 बार आवाज़ लगाने के बाद आप उठकर उसकी बात का उत्तर देकर आप उठकर बाहर गेट के पास आ गए, तो तब तो वो क्रिया आपके ऊपर काम करेगी। वो जो मूठ है वो आपको मारेगी, या फिर जो शक्ति है वो आपके घर में प्रवेश कर जाएगी। अगर उसके 3 बार आवाज़ लगाने के बाद आपने दरवाज़ा नहीं खोला, आपने उसको ऐसे ही इग्नोर कर दिया, तो वो शक्ति वापस चली जाती है। लेकिन वो 3 बार आवाज़ ज़रूर लगाती है। 3 बार आवाज़ लगाने के बाद जब आप कोई रिस्पॉन्स नहीं देते तो तब वो वापस चली जाती है। तो आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना है। कई बार रात को सोते समय ऐसा लगता है कि ऊपर छत पर कोई घूम रहा है। हमें जब बिल्कुल ही धम धम की आवाज़ आती है, किसी के चलने की आवाज़ आती है, या फिर किसी के घूमने की, किसी के भागने की आवाज़ आती है, तो आप इन चीज़ों को बिल्कुल ही इग्नोर करें। अगर आपका घर किसी हॉस्पिटल, रेलवे ट्रैक या किसी ऐसी जगह पर है जहां पर अकाल मृत्यु होती हो, तो तब तो आपको इन चीज़ों का बिल्कुल ही ज़्यादा ध्यान रखना है। हॉस्पिटल में भी कई बार एक्सीडेंट वाले कई ऐसे बंदे आते हैं जो आते आते ही वहाँ पर उनकी मृत्यु हो जाती है, या फिर इलाज के दौरान उनकी मृत्यु हो जाती है, तो वो अकाल मृत्यु रहती है और वो वहीं पर भटकती रहती है। तब वो देखती है आसपास के घरों को जहाँ उसको रहने का ठिकाना मिल सके। रेलवे ट्रैक पर भी ऐसी मृत्यु होती है, और कई ऐसी जगह होती है जैसे शमशान घाट होता है। कोई किसी को फूकने के लिए लेके आए, दाह संस्कार के लिए लेके आए, और वो अकाल मृत्यु वाला हुआ, तो वो भी आसपास देखता रहता है। ऐसी जगह पर ये जो चीज़ें होती हैं ये होना आम बात होती है। तो आपको इन चीज़ों का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है। कई बार हम रात को घर आ रहे होते हैं और किसी शमशान घाट के पास से निकले, या किसी ऐसी जगह के किसी हॉस्पिटल, रेलवे ट्रैक के पास से निकले, और कोई आपको नाम लेकर आवाज़ें लगाए। जैसे उदाहरण के तौर पर आपका नाम अनुज है और वो कहे कि अनुज रुको मैं भी आ रहा हूँ, या कुछ भी ऐसा कहे कि अनुज आपकी जो बाइक है उसमें पंचर हो गया है, या कुछ ऐसा कहे कि आपको रोकने का प्रयास करे,
तो आपने बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। सबसे पहले तो आपका नाम उसको कैसे पता लगा, क्योंकि वो प्रेत आत्मा है, वो सबका नाम जानती है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, आपको बिल्कुल भी नहीं रुकना है, कोई ऐसा रिस्पॉन्स किसी को नहीं देना है। इस चीज़ का विशेषकर ध्यान रखें। अगर फिर भी आप मतलब रोक देते हो या ध्यान देते हो तो वो शक्ति आपके साथ हो लेती है। आप पीछे उल्ट के देखोगे आपको कुछ नहीं दिखेगा, लेकिन वो शक्ति आपके साथ लग जाएगी और आपके साथ लगी लगाई वो आपके घर तक आ जाएगी। फिर आपके घर में आके वो शुरू करती है उथल पुथल। आपके घर को में इतना ज़्यादा उथल पुथल वो मचा देगी कि आप ना तो सोने के जोगे रहोगे ना उठने के लिए रहोगे। आपके घर में इतना ज़्यादा भूचाल वो ला देगी। आपके घर में रोग, दरिद्रता, कमजोरी, बीमारियां, परेशानियां, अशांति इतनी ज़्यादा वो ला देती है। और जैसे जैसे ये शक्तियाँ पुरानी होती चली जाती है तो इनकी जो ताकत होती है वो भी बढ़ती चली जाती है। आपके घर को बहुत ज़्यादा बेजान कर देती है। एक कंडीशन तो ऐसी आ जाती है कि आप आत्महत्या करने तक की भी सोच लेते हो। तो ये इतनी ज़्यादा प्रभाव आप पे बनाती है। जब आप किसी सिद्ध पीठ मंदिर में या फिर कहीं ऐसे जगराते में जाते हो या किसी भी ऐसी जगह जाते हो जहाँ पर पॉजिटिव एनर्जी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है, तो वहाँ पर जाते ही आपके शरीर में ये चीज़ें हलचल करनी शुरू कर देंगी। ये चीज़ें आपको ऐसा कर देंगी कि आपको पता भी नहीं रह लगेगा और आपके शरीर पर आप ना कब्जा करेंगी। कब्जा करने के बाद ये हिलेंगी डुलेंगी, काफ़ी ज़्यादा अपना सिर हिलाती हैं और उस समय आदमी को पता कुछ भी नहीं रहता, लेकिन ये अपनी एक्टिविटी को उस समय आपको दर्शाएंगी। ये उस समय ही आपको नज़र आएगी। जब आप वहाँ से आ जाते हो तो तब आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे, आपको पता नहीं लगेगा। लेकिन ये बुरी शक्तियाँ तब भी आपके अंदर रहती हैं, तो इनके परमानेंट इलाज की ज़रूरत है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखें कि आपका घर किसी ऐसी चीज़ के नज़दीक तो नहीं है, शमशान घाट, अस्पताल और रेलवे ट्रैक, ऐसी चीज़ के आसपास तो आपका घर नहीं है। अगर है तो आपको जो ज़रूरी चीज़ें ध्यान रखनी है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आप अपने घर में धूप दीप जलाना शुरू कर दें, इष्ट देव को मानना शुरू कर दें। आपके जो पितर हैं उन पे हर अमावस्या को खीर पूड़ी का भोग लगाना शुरू कर दें। सबसे पहले तो आपको ये काम शुरू कर देना है। और हर रोज़ आपको बजरंग बली के बजरंग बाण का और हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना है, क्योंकि भूत प्रेत निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे। जब महावीर का नाम लिया जाता है तो वहाँ पर भूत प्रेत बिल्कुल भी नहीं आते। और एक पंचमुखी हनुमान की आपको बाजार से फ़ोटो लेके आनी है और उस फोटो को आपने अपने घर की मेन चौखट के ऊपर की साइड लगा देना है। इसको आपने ज़रूर करना है, क्योंकि घर की मेन चौखट पर जब वीर बजरंग बली की फ़ोटो लगेगी तो कोई भी नेगेटिव शक्ति जो कोई भी है आपके साथ चलकर आपके घर तक आएगी तो, लेकिन वो आपके घर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाएगी। दूसरा, आप अपने पितरों को मजबूत रखें। घर की मेन चौखट पर पितरों का स्थान होता है। अगर आपके पितर मजबूत हैं तो बुरी शक्तियाँ आएंगी, लेकिन आपके पितर उनको आपके घर के अंदर एंट्री नहीं होने देंगे, वैसे ही उनको बाहर निकाल देंगे। तो आपको अपने पितरों को भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत रखना है। कुलदेवी को मजबूत रखें और हो सके तो साल में आप एक अनुष्ठान अपने घर में ज़रूर कराते रहें। तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कोई भी ऐसी बुरी शक्ति आपके घर के अंदर प्रवेश नहीं कर सकती। जी हाँ, तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी वीडियो को भी इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और भी अच्छी वीडियोज़ के लिए आप हमारे साथ बने रहें। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं हमारी एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।